अर्जुन भाई फाइट। हाँ हाँ आ गया भाई आ गया, पर आप सबसे तो आधो से तो कल मिला था। चलिए थैंक यू, हाँ कल भी मिलेंगे जी। अच्छा स्ट्रैटेजी थी, मुझे नहीं पता लगा। जी जी वो यार देखिए, वी हैव टू गिव क्रेडिट टू द मार्केटिंग टीम ऑफ द फिल्म, जो लोग इन्वॉल्व है पीआर से। मार्केटिंग हैज बिकम सो बोरिंग, कभी कभी आप लोग भी उब जाते हो हमें देख के, सेम भाषणबाजी, सेम आइए देखिए फिल्म। तो ये फिल्म में एक मौका था, उस तरह की भी फिल्म है ना, मैं हील्स में आ सकता था आपसे बात करने, खाना वाना पका सकता था, सारे फोटोग्राफर दोस्तों के साथ खाना बनाया था उस दिन मैंने, तो कुछ नया नया होता है, विमेंस डे सेलिब्रेट किया था, तो आई थिंक दैट हेल्प्स फॉर यू ऑल ऑल्सो टू प्रेजेंट अ न्यू स्टोरी, बिकॉज आपके माध्यम से पिक्चर प्रमोट होती है एक्चुअली। सो वी हैड फन, कल भी कुछ नया कर रहे, कुछ अच्छा सा कर रहे, एक इम्प्रॉम्प्टू सा मीट एंड ग्रीट है पूरे मीडिया के साथ, टू थैंक देम फॉर देयर लव एंड सपोर्ट। कल सक्सेस पार्टी नहीं, करीना विल बी देयर फॉर द सक्सेस पार्टी, शी हैड प्रायर कम। देखिए हमको अंदाजा थोड़ी ना था पिक्चर, वो गारंटी नहीं थी पिक्चर चल जाएगी, वो तो अब चल गई पिक्चर। करीना की ऑलरेडी कमिटमेंट थी, सुन तो लीजिए, करीना की ऑलरेडी कमिटमेंट्स थी। जब आप ब्रांड्स करते हो, यू कैन नॉट चेंज ऑन योर विम्स एंड फैंसीज, यू टू फॉलो, बिकॉज उनको इंटरनेशनल ट्रैवल करना था, तो अनफॉर्चुनेटली शी कुडंट एडजस्ट द डेट्स, बट शी विल बी देयर फॉर द सक्सेस पार्टी, दैट विल बी नेक्स्ट वीक, दैट विल हैव विद हर। बट ये हफ्ता भी जरूरी है, एंड बाल्की सर एंड मी विल बी देयर टुमारो, एंड शी इज देयर इन स्पिरिट ऑलवेज, और उनके बिना पिक्चर अधूरी है, बिकॉज द फिल्म इज कॉल्ड की एंड का, ऐसे नहीं कि सिर्फ का है, तो वो होंगी हमारे साथ सक्सेस पार्टी में। Yes, I've been invited by the British High Commission. It's a privilege, it's an honor. It's a nice intimate group of people that have been invited from all different walks of life. So it feels nice to be present to represent the film industry. I think it's these are the moments that you work for as an actor, to put the profession and the industry out there for your country. I am not aware. I'm at this point of time, I've been so caught up with my promotions. I don't know the details of what is happening there. I haven't gotten to it. I'm attending it, that is for sure. बाकी आपको तो हमसे पहले ही पता लग जाएगा क्या हो रहा है आपको। Yes, I am trying to see it myself, but please go and watch Kiyan ka first. What are your memories with the movie, the TV series, anything that you remember? I always wanted to look like Mowgli. That's why I'm growing my hair out. No, he's a very cool character, Mowgli. I mean, even if you take the Hindi song Jungle Jungle Baat Chali, he was just always a cool guy, a boy who can talk to animals and live with them. I think it's a pretty cool character to want to be. I don't have any exact memories, but I remember as a kid watching the show, and I'm dying to see. I mean, I love John Favreau as a director. I've been a fan of his since his first works. So I'm really, really happy that he's chosen to make Jungle Book, and I'm sure in India people will love it because it's a sentimental connect to India. Right. The film has got a US certificate. Any comments on that? I've not seen it. How can I comment? मतलब genuinely मैं बिना देखे, but they must have given a logic below it, like Kiyan ka got UA because there's kissing in the film, yeah, in the sense. So the 3D effect, the Sher Khan is coming out and scaring the children. So it's just the parents should know that kids should not go alone maybe to see it. Some might get scared. I think that's a pretty basic. Since we don't have the 10, 12, 14 restrictions, it's actually quite a sensible thing, so kids don't land up alone. Parents are aware, at least then out of their own choice whether they send them alone or not. It's a good thing. क्यों मैं कहा गया था, रिटायर हो गया था? नहीं मतलब देखिए, मुझे पूरी जिंदगी ये बोला गया बेटा एक्टिंग मत करो, तुम नहीं कर पाओगे, मैंने कर लिया, आई गॉट एक्सेप्टेड बाय द ऑडियंस। लोगों ने कहा तुम सिर्फ एक्शन पिक्चर कर सकते हो, मैंने टू स्टेट्स की, आई गॉट लव फ्रॉम द ऑडियंस। लोगों ने बोला टीवी शो बेटा बिल्कुल मत करना, तुम कैसे कर पाओगे होस्ट, मैंने किया, आई गॉट लव फ्रॉम द ऑडियंस। मैंने होम मेकर का रोल प्ले किया जहाँ पे ना बॉडी दिखा रहा हूँ, ना किसी को मार रहा हूँ, मैं खाना पका रहा हूँ और मेड से झगड़ा कर रहा हूँ, लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया। So at the end of the day, the audience decides whether you should remain or not, nobody else. ये बहुत सारे मिले हैं, बट जेन्युइनली देखिए कबीर का जो किरदार है बहुत अनबिलीवेबल है, उसको बिलीवेबल करवाना, आई थिंक पीपल अप्रिशिएटेड दैट द मोस्ट। सबसे अच्छा रिस्पॉन्स तो कल मिला यार, जब मैं थिएटर में गया था, इट वॉज ऑल वुमेन वॉचिंग द फिल्म, ने पॉपकॉर्न तो बेच दिया, तेरे को पॉपकॉर्न की बड़ी पड़ी है। डिस्ट्रीब्यूट किया मैंने, फोटोग्राफर को दिया, उन्होंने वापस कर दिया मुझे, पता है। खैर मैं दे दूंगा पैसा अगली बार। चलिए थैंक यू, कल भी मिलना है, सेम सवाल।